मीशो से मैंने 4 कंपार्टमेंट वाले 2 लंच बॉक्स का सेट मँगाया था, जो कि मुझे आज रिसीव हुआ है, तो आज उसी की हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। पहले भी मैंने ये एक लंच बॉक्स मँगाया था, इसका रिव्यू आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो अभी मैंने 2 बॉक्सेस मँगाए थे गिफ्ट करने के लिए, तो इनको अब हम ओपन करते हैं। अच्छी-सी पैकिंग है इनकी, काफ़ी अच्छी पैकिंग है और इस तरीके की पैकिंग में मुझे ये रिसीव हुए हैं, तो इसको हम जल्दी-जल्दी से ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के बाद जो मुझे दिखा, वो इसका कलर बहुत प्यारा कलर है, एकदम लाइट ग्रीन, पिस्ता ग्रीन, पेस्टल ग्रीन कलर आप इसको बोल सकते हैं। बहुत सुंदर कलर है, क्वालिटी बहुत अच्छी है, बीपीए फ्री है ये, बीपीए फ्री प्लास्टिक है। साथ में मुझे रिसीव हुए हैं एक फ़ोर्क और स्पून और इसके साथ मैंने जो दूसरा बॉक्स मँगाया था, उसको भी हम ओपन करते हैं, तो उसमें मुझे पेस्टल ऑरेंज कलर मुझे रिसीव हुआ है, आप इसको पीच या ऑरेंज कलर बोल सकते हैं। सेम बॉक्स है और इसके साथ भी मुझे फ़ोर्क और स्पून रिसीव हुए हैं। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आप अपने लिए भी परचेज़ कर सकते हैं अगर चाहें तो।